फ्रेंड्स तेरह अगस्त उन्नीस को रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट पर मुस्तफ़ा अली हमदानी ने लाहौर रेडियो स्टेशन से पाकिस्तान बनने की खबर शाया की पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल आजम मोहम्मद अली जिना थे और पहले वजी अजम लियात अली खान पाकिस्तान का पहला कैपिटल कराची था पाकिस्तान के पहले चीफ जस्टिस सर अब्दुल राशिद थे पाकिस्तान का झंडा सैयद अमीरुद्दीन ने डिजाइन किया था पाकिस्तान का कौमी तिराना हफीज जलंदरी ने लिखा था 1947 में पाकिस्तान यूएन का मेंबर बन गया था 1948 में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का अफ्ताह किया गया और 1948 में ही पाकिस्तान की पहली फिल्म तेरी याद को रिलीज़ किया गया था 1952 में पाकिस्तान के इलाके सुई के मकाम से सुई गैस दरियाफ्त हुई थी 1954 में उर्दू को पाकिस्तान की कौमी जुबान का रुतबा दिया गया था 1955 में पी को लॉन्च किया गया था 1958 में पाकिस्तान के अंदर पहला मार्शल लॉ लगाया गया था और जनरल अयूब खान पाकिस्तान के प्रेसिडेंट बने थे 1960 में पाकिस्तान ने ओलंपिक्स में अपना पहला गोल्ड मेडल हॉकी के मैच से जीता था 1965 में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंग हुई थी और ये वर्ल्ड वॉर के बाद दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी टैंकों की जंग थी 1967 में इस्लामाबाद पाकिस्तान का कैपिटल बना 1969 में पाकिस्तान में दूसरा मार्शल लॉ लगा दिया गया और जनरल जहिया खान पाकिस्तान के प्रेसिडेंट बने 1971 में मशर पाकिस्तान पाकिस्तान से अलग हो गया और बांग्लादेश की सूरत में एक अलग मुल्क बना 1973 में जुल्फ़कार अली भुट्टो पाकिस्तान के नौवे वजी बनेक ने पाकिस्तान में तीसरा मार्शल लगा दिया अडयाला जेल के अंदर फांसी के तख्ते पर लटका दिया गया 1980 में सोवियत अफगान वार ने आग पकड़ी और इसी साल पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी आई इस जंग में इन्वॉल्व हुई आई ने सोवियत यूनियन की अफगानिस्तान में ध्जिया उड़ाकर रख दी और 1980 से ही पूरी दुनिया को पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसी आईएसआई की पावर का अंदाजा होना शुरू हुआ 1981 में पाकिस्तान की इंटरनेशनल एयरलाइन पीआईए की फ्लाइट 326 को हाईजैक कर लिया गया जिसे बाद में एसएसजी कमांडोज की मदद से बाहिफाजत बचा लिया गया 1988 में जनरल जियाला की एक प्लेन क्रैश में मौत हो गई और इसी साल बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की वजी अजम बनी 1990 में नवाज शरीफ पाकिस्तान के वजी अजम बने 1991 में जहांगीर खान मुसल दसवीं बार ब्रिटिश ओपन टाइटल जीत गए 1992 में पाकिस्तान ने क्रिकेट वर्ल्ड कप जीत लिया और नाइनटीन में ही आलम चन्ना ने दुनिया के सबसे दराज कद होने का एजाज अपने नाम किया 1993 में बेनज़ीर भुट्टो फिर से वजी बन गई 1997 में नवाज शरीफ दूसरी बार प्राइम मिनिस्टर बने 1998 में पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए और न्यूक्लियर पावर बनकर दुनिया के सामने उभरा 1999 में पाकिस्तान में चौथा मार्शल लॉ लगा और जनरल परवेज मुशरफ इकतदार में आ गए 2005 में पाकिस्तान के अंदर खौफनाक खोफनाक आया और इस ने हजारों लोगों की जान ले ली 2007 में बेनजीर को रावलपिंडी के अंदर एक जलसे के दौरान गोली मारकर कर कतल कर दिया गया और 2008 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इलेक्शन जीतकर कर में आ गई 2010 में पाकिस्तान को सैलाब ने आन घेरा और तकरीबन दो करोड़ लोग मुतासर हुए 2013 में नवाज शरीफ तीसरी बार पाकिस्तान के वजीर अजम बने 2018 में इमरान खान पाकिस्तान के 22वें वज़ी अजम बने 2022 में पाकिस्तान की 11 सियासी जमातों ने मिलकर इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक चलाई और इन्हें इकतदार से हटा दिया 2023 में नून लीग के शिबाज शरीफ पाकिस्तान के वजीर अज़म हैं